तो गुड मॉर्निंग गाइस। अब हम लोग जा रहे हैं बाहर पनीर लेने। हम आपको दिखाते हैं बाहर का नज़ारा। तो गाइस अब हम लोग जा रहे हैं बाहर, हम आपको दिखाते हैं अभी। तो गाइस ये है बाहर का नज़ारा, देख सकते हैं। तो गाइस अब हम लोग पनीर लेने के लिए आ गए हैं चाट डेली। पनीर लेने के बाद हम आपको मिलते हैं। तो गाइस अब हम लोग ने पनीर ले लिया है, अब हम लोग जा रहे हैं घर। चलिए हम आपको मिलते हैं। तो गाइस हम लोग आपको घर पे मिलते हैं अब हम। तो गाइस ये हम लोग ने एक सिल्वर फॉइल का ये डिब्बा लिया होता ढक्कन इसका गोल वाला। अब हम लोग जा रहे हैं इसके अंदर इसके ऊपर कवर लगाने पेपर। और गाइस हम लोग ने इसको साउंड बॉक्स बनाया था, इसके अंदर हम लोग ने मोबाइल रख के चलाया था। बहुत तेज़ आवाज़ आ रही थी, आप लोग को दिखाते हैं, तेज़ आवाज़ आ रही थी। हम लोग गाइस अब हम लोग इसके अंदर इसके ऊपर हम लोग लगा रहे हैं पूरा, ये पूरा कवर कर देंगे गोल गोल कर इसमें करके। चलिए हम आपको दिखाते हैं इसकी मेकिंग अभी। सो गाइस हम लोग लिया है अभी ग्लू। हम लोग इसको पहले ग्लू पूरा लगा देंगे, फिर हम आपको भी दिखाते हैं ग्लू पूरा लगाने के बाद। सो गाइस हम लोग ने इसके ऊपर पूरा ग्लू लगा चुके हैं। इसके मतलब के हाथ भी गंदे हो चुके हैं इसको लगाते समय। ये देख सकते हैं पूरा अच्छे से मैंने ग्लू लगा लिया है। तो गाइस हम लोग लगा लिया। अब हम लोग इसको धीरे से यहाँ रख के पूरा से गोल घुमा के इसको अच्छे से पेपर को चिपकाना है, तब पेपर चिपक जाएगा। हम आपको भी दिखाते हैं पेपर चिपकाने के बाद। तो गाइस हम लोग ने इसके ऊपर पूरे अच्छे से लगा लिया पेपर, आप लोग देख सकते हैं। आप लोग कोई सा भी कलर का पेपर ले सकते हैं इसके लिए। हमने ब्लू लिया है, आप लोग कोई सा भी रेड ग्रीन पर्पल कोई सा भी आप लोग ले सकते हैं पेपर, आपके योर चॉइस। देख सकते हैं गाइस एकदम अच्छे से हो गया, पूरा चिपक गया है। ये जो एक्स्ट्रा पार्ट है अभी हम लोग इसको काट देंगे 2 मिनट बाद सूखने के बाद। 2 मिनट बाद तब ये सूख जाएगा, क्या लगा देंगे इसके ऊपर। देख सकते हैं अभी हम लोग इसके अंदर 20 का ये जो होल है ये भी अभी करना है हम लोग को, यहाँ पर से इधर इधर अच्छे से एकदम लगाना है आप लोग को चिपका के एकदम। हम लोग को ज़्यादा तो आप रोल रोल करके लगा लीजिए, एकदम अच्छे से चिपका देना है। तो गाइस तब ये हो जाएगा, हम आपको दिखाते हैं पूरा 2 मिनट बाद, तब ये सूख जाएगा। हम आपको भी फिर मिलेंगे 2 मिनट बाद आपको। तो गाइस 2 मिनट हो चुके हैं अब। तो गाइस ये जो इसका बाहर का टुकड़ा था आप लोग को इसको अंदर करना हो अंदर कर लीजिए, अगर आप लोग को इसको काटना हो तो काट लीजिएगा। तो गाइस मैंने अंदर कर दिया इसको, थोड़ा अच्छा लग रहा है अंदर करने के बाद। तो गाइस अब हम लोग को अंदर करने के बाद ये जो हिस्सा नहीं था इसको काटना पड़ेगा मेन। और गाइस इसको भी काटना पड़ेगा, ये देख सकते हैं बाहर निकला हुआ है। तो गाइस ये भी कट जाएगा। इतना ऐसा कटने के बाद हम आपको भी दिखाते हैं। तो गाइस ये तो इसकी फिनिशिंग थी गाइस, ये ने अब कंप्लीट कर ली। तब कट गया गाइस, और कटने रहा था, आप लोग अच्छे से काट लीजिएगा। भाई ये देख सकते हैं जब हम लोगों ने हिस्सा काटा था, आप लोग कहीं से भी काट सकते हैं। आप लोग पहले काटना हो पहले काट लीजिएगा, बाद में काटना हो तो आप लोग बाद में भी काट सकते हैं, ये कोई बात नहीं है। हम लोगों ने पहले ही काट लिया इसको। तो गाइस अब ये जो होल नहीं दिख रहा है आप लोग को, ये हम लोग अब इसको काट ले रहे हैं। चलिए काटने के बाद हम आपको भी दिखाते हैं इसको ऐसा कटने के बाद। तो गाइस हम लोग ने इसको काट लिया वाला होल, आप लोग देख सकते हैं एकदम परफेक्ट कटा हुआ है होल और पूरा अच्छे से। गाइस अब हम आपको शाम के टाइम मिलते हैं। बाय बाय सभी लोग को।